एक गांव के पेड़ पर एक नन्ही चिड़िया अपना घोंसला बनाकर रहती थी। हर रोज वह दाने चुनकर अपने बच्चों को खिलाती। एक दिन गांव में तेज आंधी तूफान आया। पेड़ हिलने लगे और घोंसला टूटने ही वाला था। चिड़िया ने अपने छोटे छोटे पंख फैलाए और बच्चों को अपने शरीर से ढक लिया। सुबह जब तूफान थमा, घोंसला आधा टूट चुका था, लेकिन चिड़िया के बच्चे सुरक्षित थे। गांव वालों ने यह दृश्य देखा और समझ गए कि मां का प्यार सबसे बड़ा साहस है।